सर्दी के मौसम में अक्सर हम सभी को छींक का सामना करना पड़ता है और यह वाकई खासा तकलीफ तो हो सकता है। आज हम बात करेंगे कि सर्दी में छींक क्यों आती है और इस मसले का हल क्या है। जब सर्दी की खुश्कवाना की झली को चढ़ाती है तो अजाफी बलगम बनने लगता है जिससे छींक आती है। इसी तरह सर्द हवा नाक के आसाब को मुतहरक करती है जिससे नज़ल रिफ्लेक्स पैदा होता है और छींक आती है। कभी सर्दी की वजह से नाक की किरकें सूज जाती हैं जिसे वेसोमोटर राइनाइटिस कहा जाता है और यह भी छींक का बायस बनता है। अगर आप अचानक मजगा से सर्दी में जाते हैं तो नाक के आसाब फौरन दामल देते हैं जिससे छींक आती है। सर्दियों में धौल, माइट या फुंदी जैसे एलर्जी के महरकात भी छींक का सबब बन सकते हैं। अब सवाल यह है कि हम छींकों से कैसे बचा जाए। सबसे पहले नाक को मफलर या मास्क से ढांपे ताकि हवा गर्म वक्त अंदर जाए। अपने कमरे में ह्यूमिडिफायर का इस्तेमाल करें ताकि हवा मरतूब हवा और नाक की जलन कम हो। ज्यादा पानी पिएं ताकि जिस्म हाइड्रेटर है और नाक की जली मरतूब है। सलाइन नोज स्प्रे नाक की सफाई और नमी के लिए मुफीद साबित होता है। दर्जा हरारत की तब्दीली से बचने की कोशिश करें, यानी अचानक सर्दी में जाने के बजाय आस्ता आस्ता दर्जा हरारत में तब्दीली करें अपने क़ुव्वत मुदाफ़अत को बढ़ाने के लिए। सेहतमंद ग़िज़ा, वर्जिश और नींद का खास ख्याल रखें। अगर आपको वेसोमोटर या एलर्जिक राइनाइटिस है तो डॉक्टर से मशवरा करें। अगर छींक के साथ मुसलसल नाक बहना, सांस लेने में दुश्वारियां, चेहरे में दर्द हो तो डॉक्टर से राब्ता करें। खुलासा ही के सर्दी में छींकना की जलन या रिफ्लेक्स की वजह से आती है, लेकिन चंद आसान तदाबीर से आप इनसे बच सकते हैं। नाक को ढांपे, नमी बरकरार रखें, पानी पिएं और सलाइना पर इस्तेमाल करें। सेहतमंद रहें और खुश रहें।